भाइयों राम राम। आज की बारिश तो मुझे लग रहा है हर जगह है। हर साल जो है इंद्र देवता को मनाने के लिए गाँवों में भंडारे हुए करते। अब तो भंडारे की ज़रूरत इस साल तो मुझे लगता नहीं कहीं जब पड़ी हो। इस बार तो मुझे उल्टा लग रहा है कि इंद्र देवता को रोकने के लिए भंडारे करने पड़ेंगे, क्योंकि अब तो मामला जो है सब जगह फुल हो गया है और नुकसान की तरफ हो रहा है मामला। भाई पंजाब, राजस्थान, हिमाचल, उत्तराखंड, जम्मू सब जगह नुकसान ही हो रहे हैं। अब यूपी और हरियाणा ये बच रहे हैं, यहाँ भी होने लगेगा। धन्यवाद।